पता है अमेरिकन सोसाइटी ऑफ हीटिंग रेफ्रिजरेटिंग एंड एयर कंडीशनिंग इंजीनियर को हम लोग को एशे बोल के हम लोग को बोलता हूँ। वो एशे 55 किसको जो डिस्क्राइब करता है, किसी के बारे में जो बात करता है, थर्मल एनवायरमेंटल कंडीशन फॉर ह्यूमन ऑक्यूपेंसी, थर्मल एनवायरमेंटल कंडीशन फॉर ह्यूमन ऑक्यूपेंसी, इसी के बारे में जो बात कर रहा है एशे 55 एंड एशे 62.1 एंड एशे 62.2 दोनों वो क्या है वेंटिलेशन एंड इंडोर एयर क्वालिटी के लिए जो बात करता है, लेकिन थोड़ा थोड़ा कुछ डिफरेंस है। मतलब एशे 62.1 क्या है, क्या जो बात किसी का बारे में जो बात करता है वेंटिलेशन एंड एक्सेप्टेबल इंडोर एयर क्वालिटी। ओके, दूसरा 62.2 क्या है, वेंटिलेशन एंड एक्सेप्टेबल इंडोर एयर क्वालिटी इन रेजिडेंशियल बिल्डिंग। रेजिडेंशियल बिल्डिंग के लिए 62.2 एंड उसका छोड़ के दूसरा जो बिल्डिंग है उसी के लिए वो